जी लोकल 4 नंबर है और इसके अलावा हम चलाएंगे लोकल 4 नंबर शूटर का। ठीक है जी। तो ये कार्टेज भी बहुत अच्छे हैं हंटिंग के लिए, ये कार्टेज भी बहुत अच्छे हैं हंटिंग के लिए भी। लंबे अरसे तक तो आप इसे यूज़ नहीं कर सकते कोई सेफ्टी के बगैर। ठीक है जी। मैं आपको बताता चलूँ, मेरी वीडियोस का मकसद सिर्फ और सिर्फ एजुकेट करना है और इसका कोई भी मकसद नहीं है। ना ही मैं किसी इलीगल एक्टिविटी को प्रमोट करता हूँ, ना ही इसकी इजाज़त देता हूँ। और जी गवर्नमेंट के लॉज को फॉलो करें। जी मोहतरम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत होंगे। अच्छा जी, आज की वीडियो पेंट्रेशन के हवाले से है। ठीक है जी। ये 2 गन्स मैं आपके सामने रख रहा हूँ जिनकी कंडीशन काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। ठीक है जी। ये डबल बैरल है मेरे पास, ठीक है, आप देख सकते हैं। और ये मेरे पास है सिंगल बैरल शॉर्ट फॉर्म में। ठीक है जी। अच्छा जी, इन दोनों गन से हम पेंट्रेट करेंगे। जैसे आपने पिछली वीडियो में देखा था, मैंने इस डक के ऊपर पेंट्रेट किया था और ये सुराख उस पेंट्रेशन की वजह से बने थे। ठीक है जी। आप देख सकते हैं। इन सुराख को किसी तरह बंद करके इंशाल्लाह दोबारा इस बत्तख के ऊपर, इस डक के ऊपर हम पेंट्रेट करेंगे। ठीक है जी। और जो पेंट्रेट करेंगे वो हमारे पास जो राउंड आएंगे ना, वो कुछ ओल्ड आएंगे और इनका ये भी चेक हो जाएगा ये चलते हैं कि नहीं। ठीक है जी। ये 90 के वक्त के हैं ये राउंड। और ये जी जर्मनी के एक मेरे पास है, ये तो उम्मीद है चल जाएगा और इनका भी चेक हो जाएगा। शाहीन के भी हैं मेरे पास और कुछ पाकिस्तान की लोकल कंपनी के भी। ठीक है जी। ये आपके पास आ जाएगा। और जी एक और चीज़ मैंने आपको बतानी है। डक के अलावा जी ये हमारे पास है छोटा सा घड़ा। ठीक है, मिट्टी का बना हुआ है ये और इसे पेंट किया हुआ है। ठीक है, ये काफ़ी देर का मेरे पास पड़ा हुआ था, तो इसे भी पेंट्रेट के लिए इस्तेमाल करेंगे इंशाल्लाह। तो इसे पेंट्रेशन के इस्तेमाल करने के लिए जी इसके ऊपर हम जो राउंड चलाएंगे ना, वो हम एक तो ब्लैक चलाएंगे, देखेंगे ये टूटता है कि नहीं टूटता। ठीक है जी। लोकल 4 नंबर है और इसके अलावा हम चलाएंगे लोकल 4 नंबर शूटर का। ठीक है जी। तो ये कार्टेज भी बहुत अच्छे हैं हंटिंग के लिए, ये कार्टेज भी बहुत अच्छे हैं हंटिंग के लिए भी। लंबे अरसे तक तो आप इसे यूज़ नहीं कर सकते कोई सेफ्टी के बगैर। ठीक है जी। ऐसे भी हम घड़े को निशाना लगाएंगे, बत्तख को भी लगाएंगे, ठीक है, डक को भी लगाएंगे और इन ब्लैक कार्टेज से भी लगाएंगे। ठीक है जी। देखते हैं जी कौन सा सही रहेगा। ठीक है जी। इसके अलावा ये मेरे पास हैं पैलेट्स हैं एयर गन के। अच्छा जी, एयर गन के पैलेट्स ना हम इस राउंड को ना, ठीक है जी, इस राउंड में से जो इसके पैलेट्स हैं वो निकाल लेंगे और इसमें एयर गन के पैलेट्स डाल के ना इस गन के ज़रिए मैं चला के दिखाऊंगा इंशाल्लाह। ठीक है जी। वो इस पे भी निशाना लगा के दिखाऊंगा आपको, डक पे भी लगा के दिखाऊंगा। ठीक है, 2 राउंड भरेंगे हम। ठीक है जी, लेड पैलेट्स के। ठीक है जी, यानी कि एयर गन के पैलेट्स के। इंडिया वाले भाई कह रहे थे फिल करके चला के दिखाएं, तो मैं इंशाल्लाह जी चला के दिखाऊंगा इन पैलेट्स को। ये जी एयर गन के पैलेट्स हैं लोकल और ये थोड़े से हैं मेरे पास इंपोर्टेड। ठीक है, डब्बी दोनों की एक ही मेरे पास मैंने फिल किए हुए हैं। तो ये देखें, ये ईरानी है और ये पाकिस्तानी है। दोनों मैं इंशाल्लाह आपको चला के दिखाऊंगा और रिजल्ट दिखाऊंगा दोनों को। भाई कह रहे थे जी बैरल पर निशान लग जाते हैं, बैरल ना क्रैक हो जाती है। तो भाई ऐसा कुछ नहीं होता, ये लेड के हैं। ठीक है, ये वाले भी लेड के हैं। कोई भी आप पैलेट लेना जो गन के अंदर, बैरल के अंदर चलता है ना, वो आयरन का नहीं होता। वो दुनिया का पैलेट ले लें एयर गन का। ठीक है जी। या कार्टेज के अंदर जो पैलेट होते हैं, वो जो बैरल के अंदर चलता है वो लोहे का नहीं होता, वो लेड का होता है। उसकी वजह जी जो बैरल है ना, वो लोहे के जो पैलेट्स होते हैं ना उससे फट जाती है, आयरन के पैलेट से फट जाती है, क्रैक हो जाती है। लेकिन जो लेड के पैलेट्स हैं ना, किसी भी किस्म के, उससे बैरल कभी भी क्रैक नहीं होती। ठीक है, क्योंकि लेड चलने के बाद खुद अपनी शेप बदल देता है। ठीक है, जब टारगेट से टकराता है, जब क्योंकि लोहा है ना वो अपनी शेप नहीं बदलता, वो टूट जाता है। उसकी रीज़न है वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड होता है और उसकी फॉर्मेशन एक अलग चीज़ है। ठीक है जी। तो मैं जी इंशाल्लाह इस गन के ज़रिए आपको दोनों कार्टेज के अंदर लोकल और इम्पोर्टेड दोनों पैलेट चला के दिखाऊंगा। चलो, ये सारा कुछ हम प्राइवेट रेंज के ऊपर करेंगे फुली सिक्योर तरीके से। और मेरी आप लोगों से तलकीन है, कोई भी किसी के पास भी अगर वेपन है तो वो लीगल लॉज को लाजमी फॉलो करे और हमेशा अपने पास एक वैलिड लाइसेंस रखे, ताकि गवर्नमेंट की तरफ से उसे कोई मसला ना बने और कभी भी इलीगल एक्टिविटी का हिस्सा ना बने। ठीक है जी, ये ज़रूरी चीज़ें होती हैं और सेफ्टी सबसे ज़्यादा जी खास है। अच्छा जी, इस तजर्बे के लिए ना आपके पास मास्क लाजमी होना चाहिए, आपके पास ग्लासेस लाजमी होने चाहिए, ताकि कुछ बरूद के टुकड़े जब पीछे आते हैं ना तो आपके चेहरे को नुकसान देते हैं। ठीक है जी। तो आपके अगर ऐनक लगी होगी, आपके ग्लासेस लगे होंगे, तो वो आपको नुकसान नहीं देंगे। ठीक है जी। तो जी इन दोनों के ऊपर हम इंशाल्लाह अपना टेस्ट करेंगे मुकम्मल, इन दोनों गन के ऊपर। ठीक है जी। अच्छा जी, इन दोनों टारगेट के ऊपर इन दोनों गन की मदद से हम इंशाल्लाह जी टारगेट करेंगे। ये डबल बैरल है और ये डबल बैरल है और ये सिंगल बैरल है, ये आप ध्यान से रख लें। और टारगेट से पहले इंशाल्लाह जी मैं पैलेट्स जो भरने हैं ना इनके अंदर, इन कार्टेज के अंदर पैलेट भर के भी आपको दिखाऊंगा अच्छे तरीके से, ताकि आपको ये कन्फ्यूजन ना हो इसके अंदर अपने पैलेट हैं या दूसरे वाले पैलेट हैं। तो इंशाल्लाह जी अच्छे तरीके से हम फिल करेंगे। और ये जो जर्मनी का मेरे पास पड़ा ना, इसे भी टेस्ट लाजमी करेंगे। ठीक है, एक अलहदा वीडियो में टेस्ट करेंगे और ये अलहदा वीडियो में चलेंगे, क्योंकि फिर वीडियो लंबी हो जाती है, लोग उसे देखते नहीं है, पसंद नहीं करते। ठीक है जी।
तो ये जी जर्मनी का है, तो ये भी हम इंशाल्लाह लाजमी टेस्ट करेंगे और आपको दिखाएंगे कैसा इनका रिज़ल्ट है। ठीक है जी, तो तैयार रहिए जी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के लिए। मैं आपको ये सारे रिजल्ट दिखाने वाला हूँ। नेक्स्ट जी जो वीडियोस आने वाली हैं वो पेनिट्रेशन की हैं और मैं इंशाल्लाह जी इन चीज़ों का एक्सपीरियंस अच्छे तरीके से आपके साथ वीडियो में शेयर करूँगा और लाजमी देखिएगा। आई होप जी मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आ रही हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब लाजमी करें। तो मिलते हैं इंशाल्लाह जी किसी नेक्स्ट टारगेट की वीडियो भी। अपने भाई को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।